नमस्कार दोस्तों, जैसे कि आप सब जानते हो ये है हमारी चैनल डार्क मिस्ट्री और आपका हार्दिक स्वागत है हमारी चैनल डार्क मिस्ट्री पे। एमिलिया ईयरहार्ट्स प्लेन। अनुभवी महिला पायलट एमिलिया ईयरहार्ट्स अपने 2 इंजनों वाले मोनोप्लेन के सहित गायब हो गई थी। यह दुर्घटना 1937 में प्रशांत महासागर में हुई थी। वे पृथ्वी का चक्कर लगाने की कोशिश कर रही थी। उनकी खोज पर करोड़ों डॉलर खर्च करने के बाद भी आज तक उनका और उनके प्लेन का कोई भी पता नहीं चला, जिसके बाद 1939 में ईयरहार्ट को आधिकारिक तौर पर मृत्यु घोषित कर दिया गया था। फ्लाइट 19 के गायब होने की दुर्घटना ने लोगों का ध्यान बरमुडा ट्रायंगल की ओर आकर्षित किया था, जो कई विमानों को निगल जाने के लिए मुख्यात है। यह घटना तृतीय विश्व युद्ध के दौरान घटी थी, जब 5 प्लेन और उनमें मौजूद 14 व्यक्ति रहस्यमय तरीके से गायब हो गए थे। खोज के दौरान हवाई जहाज के मामले का कोई नामो निशान नहीं मिला। फ्लाइंग टाइगर फ्लाइट 739 वर्ष 1962 में गुआम से इस नाम की एक अमेरिकन सैन्य उड़ान भर गई थी और विमान पर 90 से ज्यादा सैन्यकर्मी सवार थे। यह लोग फिलीपींस जा रहे थे, लेकिन विमान फिलीपींस पहुंचा ही नहीं। दुर्घटना का एक खास पहलू यह है कि विमान के पायलटों ने किसी भी खतरे की कोई सूचना नहीं दी थी। अमेरिकी सेना के 1300 लोगों ने इस विमान के मलबे की खोज करने की कोशिश की, लेकिन आज तक कोई सुराग नहीं मिल पाया। ग्लेन मिलर स्पेन। ग्लेन मिलर अपने विमान के साथ 15 दिसंबर 1944 को लापता हो गए। इस विमान के रहस्यमय तरीके से गायब होने के लिए खराब मौसम बताया गया है। वारिंग बोइंग 737 1979 में ब्राजीलियन विमान लाखों के आर्टवर्क के साथ गायब हो गया था। विमान के गायब होने की गुत्थी आज तक एक रहस्य बनी हुई है। DC-4 कैनेडियन पैसिफिक एयरलाइंस 21 जुलाई 1951 को वैंकूवर से टोक्यो जा रहा DC-4 कैनेडियन पैसिफिक एयरलाइंस खराब मौसम का शिकार हो गया था। एक व्यापक खोज के बाद इसका कोई पता नहीं चला। इस विमान में चालक दल के 6 सदस्यों के साथ 31 यात्री सफर कर रहे थे। आज तक इस विमान के गायब होने का रहस्य उजागर नहीं हो पाया है। लेक मिशिगन क्रैश ऑफ 1950 में 58 यात्रियों के साथ न्यूयॉर्क से मिनीसोटा जा रहा यह विमान पानी में दुर्घटनाग्रस्त हो गया। आज तक मानव मलबे के अलावा वहां से कोई मलबा नहीं मिला और न ही दुर्घटना के लिए कोई स्पष्टीकरण दिया गया है। तो दोस्तों, आज आपने जाना ऐसे विमानों के बारे में जो आज तक एक रहस्यमय बना हुआ है। तो ऐसे ही कुछ रहस्यमय बातें जानने के लिए हमारी चैनल डार्क मिस्ट्री के साथ जुड़े रहने के लिए हमारी चैनल डार्क मिस्ट्री को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले तथा इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। थैंक यू।